आप सभी स्टूडेंट जो आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, आज आपका आरकेसी में पुनः स्वागत है। और आज हम इस वीडियो पे कुछ चर्चा करेंगे। जो बिंदु है कि क्या 300 वर्ड लेगा टाइपिंग करने के लिए, क्या 1500 ये स्टॉक्स मिलेंगे। दूसरा कि वर्ड हाईलाइटेड होगा कि अनहाईलाइटेड होगा। तीसरा रिपीट होना है कि नहीं। तो रिपीट तो क्लियर है कि रिपीट का नोटिफिकेशन क्लियर कर दिया कि होगा। पारा खत्म होने पर कैसे स्टार्ट करेंगे। फिर है टाइप पारा में टाइप करने के लिए जो दिया गया है उसको कैसे करना है, तरीका क्या होगा। फिर है हमारा कि हमारे साइट पर जो टाइपिंग लोग करते हैं उसमें कुछ कलर में कुछ दिखाया जाता है जो कि बहुत स्टूडेंट को समझ में नहीं आ रहा है। आज मैं उसको इसमें क्लियर कर दूंगा कि आपको क्या समस्याएं आ रही है। फिर है कि रिजल्ट जब आता है तो क्या सिम्टम रिजल्ट हमारे देने का, वो की स्टॉक पे होते हैं और वर्ड पे होते हैं। दोनों तरीका मैं यहाँ पे ला रहा हूँ ताकि आपको किसी तरह के एग्जाम में कोई परेशानी नहीं हो। एक है फिर कि टाइप विथ एक्यूरेसी, कि ये जो रेलवे का टाइपिंग है ये एक्यूरेसी बेस्ड है। इसमें तेज मारने वाला कोई जरूरी नहीं है कि वो पास ही कर जाए, पर अगर आप अच्छा से धैर्य से अगर बढ़िया से मारेंगे तो उम्मीद है कि आपका काम होगा। और एक हम लोग पुराना कहानी भी सुने हैं जो हमारे पूर्वज कहते आए थे कि कछुआ खरगोश। तो ये एक रेस है और इस रेस को जीतने वाला कोई और नहीं है, जो कछुआ ही है वही जीतेगा। तो आपको ऐसा मारना है कि आपका बेस्ट एक्यूरेसी बने ताकि आपका काम बन सके। ठीक है, तो इस सभी बिंदुओं पर मैं इस पर चर्चा करूंगा और आपको मैं पॉइंट बाय पॉइंट आज समझाते जाऊंगा कि आपको कैसे टाइपिंग करना है। क्योंकि अब समय आ गया है कि आपको अपना टाइपिंग को अंतिम रूप में ले जाना है और इस चीज को करने के लिए आपको कुछ बिंदु पे बहुत ही बारीकी से समझना होगा, जो कि मैं आपको आज इस वीडियो में सुनाऊंगा, दिखाऊंगा, बताऊंगा। पॉइंट टू पॉइंट मैं बता रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपका सभी कंफ्यूजन दूर हो। और कोई भी अगर कंफ्यूजन होगा तो आप निसंकोच हमसे मैसेज कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, मैं आपको उसका रिप्लाई दूंगा। ठीक है, तो इसी साथ हम लोग आगे के पॉइंट पे बढ़ते हैं और आपको मैं पॉइंट बाय पॉइंट बताना शुरू करता हूँ। परीक्षा में जो है ना, आपको इस बार 3 पार्ट किया है, वो कि 3 पार्ट में एग्जाम का होगा। पहला है कि आपको कीबोर्ड का वार्म अप करना है और परिचित करने के लिए 1 मिनट का वो समय मिलेगा। 1 मिनट के अंदर ही आपको कीबोर्ड को चेक कर लेना है। ये बहुत बड़ा चीज़ है इस बार जो रेलवे कर रहा है कि इतना कम टाइम में सारा चीज़ आपको सामने अपने आप को एग्जाम हॉल में तैयार करना है। 30 सेकंड का आपको विराम है। मात्र 30 सेकंड में कीबोर्ड चेक करने के बाद आपको रेस्ट लेना है। ओनली 30 सेकंड। सोच लीजिए कितना कड़ा सिचुएशन में आपको इस बार रेलवे लेके चल रहा है। ये आप खुद से सोच सकते हैं, मैं तो खुद सोच रहा हूँ तो मैं हैरान हूँ कि ऐसा कैसे हो रहा है। उसके बाद है आपको 10 मिनट के लिए टंकन का टाइम मिलेगा। तो 10 मिनट के टंकन परीक्षा का मूल्यांकन लिया जाएगा कि आपको 10 मिनट अपना टाइपिंग देना है। उसके बाद ये जो मेन पॉइंट है कि चूंकि कौशल परीक्षा गति निर्धारित करने के लिए है, जो अभ्यर्थी पूरा अंश टाइप कर लेंगे, मतलब जो अभ्यर्थी पूरा टाइप करेंगे वही परीक्षा की अवधि यानी 10 मिनट के भीतर शुरुआत से ही उस अंश से फिर से टाइप कर सकते हैं। मतलब यहाँ पर देखिए ये पॉइंट जो मैं बोला था कि वर्ड हाईलाइटेड है कि नहीं होगा, ये रेलवे कहता है कि अभ्यर्थी पूरा अंश टाइप कर लेते हैं तो परीक्षा की अवधि यानी 10 मिनट के भीतर शुरुआत से ही उस अंश को फिर से टाइप करना है। तो मतलब कि कर्सर खुद से नहीं जाएगा, आपको करना होगा। यानी कि क्लियर है कि मैनुअल स्क्रॉल होगा, हाईलाइट नहीं होगा। एकदम ये 4 नंबर पॉइंट का जो सेंटेंस है ये क्लियर करता है कि वर्ड हाईलाइटेड में नहीं आएंगे। उसके बाद है कि आपको वहाँ स्टार्ट करना है। फिर मैं आगे के पॉइंट में बताऊंगा कि कैसे स्टार्ट करना है, वो मैं आपको आगे दिखा दूंगा। जो अभ्यर्थी 10 मिनट में कम से कम एक बार पूरे अंश को टाइप नहीं करेंगे, उन्हें मतलब कि आपको 10 मिनट में पूरा टाइप करना है जो आपको पैसेज वहाँ मिलेगा। ठीक है, पैसेज को 10 मिनट के अंदर कंप्लीट करना ही करना है। उसके बाद निर्धारित समय के भीतर अंग्रेजी में 300 शब्द या हिंदी में 250 शब्द टाइप नहीं करने वाले अभ्यर्थी की प्रतिलेख का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। मतलब कि मिनिमम 300 वर्ड इन इंग्लिश और मिनिमम 250 वर्ड इन हिंदी अगर आप ये करते हैं तभी आपका कॉपी चेक होगा, अदरवाइज कॉपी चेक भी नहीं होगा। तो ये एक बहुत बड़ी बात है। आपको बहुत ही धैर्यपूर्वक और बहुत ही अच्छे से टाइपिंग करना होगा, क्योंकि टाइपिंग कोई खेल नहीं है कि बस किए और हो गया। नहीं, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है आपके लिए कि आपको किस तरीके से अपने आप को ढालना है कि आपका 300 वर्ड जो वो बोल रहे हैं वो मेंटेन हो। बहुत सारा स्टूडेंट्स का अभी भी कमेंट आ रहा है कि सर रेलवे तो 300 बोल रहा है, वो तो 5 स्टॉक्स के हिसाब से होता है। ठीक है, बोल रहा है, आपको अगर लगता है तो आप वैसे कीजिए, मेरी तरफ से कोई मनाहट नहीं है। पर ये जो रेलवे का नोटिफिकेशन इस बार आया है ये बहुत ही मतलब कि पॉइंट कुछ हैं भी और कुछ नहीं भी हैं। तो आपको क्या कि ज़्यादा बेटर होगा कि आप 300 वर्ड की तैयारी करें, क्योंकि 300 वर्ड बहुत ही मायने रखता है। उसके अंदर स्टॉक्स
डिफरेंट हो सकते हैं, ऐसा एग्जाम में हो चुका है और ये चीज़ को करवाया गया। तो अब देखिए मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ इनका फॉर्मूला कि आपको जो भी गलतियाँ हैं वो ये दिखा रहे हैं कि आपको 5% गलती अनदेखा किया जाएगा, मतलब कि 5% गलती आपको इग्नोर किया जाएगा। उस 5% गलती को इग्नोर करने के बाद आपका मिनिमम जो स्पीड बनेगा वो 30 का बनना चाहिए। तो 300 वर्ड में अगर हम 5% का माफ करेंगे तो 15 एरर मेरा माफ होगा। रेलवे का जो रूल फार्मूला है वो यहाँ शो कर रहा है। इसी फार्मूला को मैं अपने टेस्ट में कैलकुलेट करता हूँ। आरकेसी अपने टेस्ट में सभी फार्मूला को यूज कर रहा है और एरर के लिए जो है वो हम फुल एरर मानते हैं, ताकि एग्जाम हॉल में जब आप जाएंगे तो वहाँ इतना प्रेशर होता है कि वहाँ गलतियाँ बढ़ने का चांस होता है। तो वो जो चीज़ का जो एग्जाम हॉल में प्रेशर होगा, हम अगर यहाँ पर गलती बढ़ाकर आपको ये कर रहे हैं तो आपका यही वहाँ एग्जाम हॉल में फायदा देगा। अगर यहाँ 15 एरर कोई करता है तो एग्जाम हॉल में उसका 10 या 11 एरर होगा, अगर वो अपने आप को कंट्रोल कर ले तो, क्योंकि यहाँ से कम एरर एग्जाम हॉल में होना तय है। तो हम अब आगे चलते हैं कि आखिर कैसे वहाँ पे पैसेज को कवर करेंगे। देखिए अगर मान लिया कि हम लोगों ने टाइप शुरू किया, मैं छोटा सा एक पैसेज यहाँ सामने दिया हूँ कि देयर आर स्टिल फॉर टू मेनी, तो ये जो कंटिन्यू करते हम जब जाएंगे तो नीचे मैनकाइंड के पास देखिए फुल स्टॉप है। तो ये जो मैनकाइंड के पास फुल स्टॉप है, अगर आपको रिपीट करना है तो यहाँ पर फुल स्टॉप के बाद एक स्पेस देंगे और फिर वापस देयर आर से शुरू हो जाएंगे। वहां पर जो है पैसेज आपको मैनुअल स्क्रॉल करते करते लास्ट तक जब जाना है तो जहां पर लास्ट हमारा पैसेज एंड होगा, सिंपल वहां पे फुल स्टॉप होगा ही होगा। जैसे ही फुल स्टॉप होगा, फुल स्टॉप के बाद सिंगल एक स्पेस पड़ता है और ऊपर जाएंगे हम कर्सर, और कर्सर से फिर वापस आएंगे देयर आर के पास और कंटिन्यू टाइप करेंगे। ये तरीका है पैसेज को रीस्टार्ट करने का। आपको इसी तरीके से टाइप करना होगा। तो एंड में जहां पर भी कोई इंटर नहीं मारना है। बहुत सारे स्टूडेंट ने बोला कि सर वहां पे इंटर मार के करेंगे क्या? इंटर क्यों मारेंगे? सिंपल फुल स्टॉप के बाद एक स्पेस देना है और स्टार्टिंग से हमको टाइप करना है। सिम्टम यही है और इसी प्रकार से ही आप टाइप करेंगे तभी आपका जाकर काम होगा। अब क्या कि हमारे जो टेस्ट में टाइपिंग होता है उसके बाद जो रिजल्ट आता है उसमें एक तरीका है, देखिए कि द हैज बेस्ड इट्स रिवीजन में यहाँ पे 2 कलर है, ग्रीन और रेड, फिर एक बनली ग्रीन कलर है, फिर रेड और ग्रीन है, फिर रेड ग्रीन। इस तरीका से ये कलरिंग किया गया है एरर को दिखाने के लिए। तो ये जो एरर है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ आगे। आपको एक फिर से मैं एक इमेज लाऊंगा इसी का कि ये कलर से कैसे एरर को पकड़ते हैं, क्या तरीका है एरर को पकड़ने का। तो तरीका है कि भाई रेड ग्रीन है तो टाइपिंग मिस्टेक है, वनली ग्रीन कलर अगर कहीं शो कर रहा है तो वो एडिशनल वर्ड है, और वनली अगर रेड कलर है तो समझिए कि वो आपका स्किप किया हुआ वर्ड है कि आपसे वो टाइप नहीं हुआ। तो इस चीज़ को आपको देखना है अपने व्यू रिजल्ट में। जो आप टाइपिंग हमारे यहाँ देते हैं, जो टाइपिंग देने के बाद रिजल्ट बनता है वो तुरंत 30 सेकंड में हटता है। तो इसके बारे में भी स्टूडेंट बोले सर वो तो तुरंत हट जाता है, तो हटता जरूर है पर आपको वो सीरो परफॉर्मेंस में मिलेगा, जहां पर कि आप उसे देख करके व्यू रिजल्ट से अपने आप को कंक्लूजन करेंगे कि हाँ हमारा कैसा परफॉर्म हुआ। तो मैं आपको देखिए अभी एक गोल घेरा करके दिखा रहा हूँ कि क्या है मिस्टेक। देखिए जो ग्रीन कलर में गोल घेरा किया हूँ वो जो ग्रीन में है वो एडिशनल वर्ड है, और जो रेड कलर में घेरा किया हूँ वो हमारा स्किप वर्ड है कि हमने टाइपिंग के दौरान वो वर्ड को टाइप नहीं किया। बाकी जो रेड ग्रीन चल रहा है वो सारा टाइपिंग मिस्टेक है। तो अपने आप को सुधारना होगा। यही एक तरीका है जो आपको मैं दिखा रहा हूँ। एग्जाम हॉल में तो ऐसा दिखेगा भी नहीं, तो आपको तो मेंटेन ही करना है अपने आप को। ये एक डेमो मैंने दिया कि देखिए ऐसे गलतियां होती हैं हमारे साइड पर, आपको इसको मिलाना होगा और मिलाकर ये जज करना होगा कि अच्छा इस बार मेरा अगर ये गलती हुआ है, नेक्स्ट बार हम प्रयास करेंगे उसको और बढ़िया करने का। एक टेस्ट को एक बार डेली मारिए जो लाइव में होता है, उसके बाद अगले दिन आप उसे 1-2 बार रिपीट कर सकते हैं। प्रयास यही कीजिए। ज़्यादा टेस्ट मारना भी ये नहीं कि बहुत टेस्ट मार रहे हैं तो ज़्यादा टेस्ट मारेंगे स्पीड गिरेगा, क्योंकि कोई भी चीज़ कंटिन्यू करने से थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। और जब भी टेस्ट दीजिए तो 10 मिनट का गैप लेके दीजिए। अब मैं आपको दिखाता हूँ। कुछ स्टूडेंट बोले कि सर वहाँ तो पैराग्राफ में आएगा, कैसे करेंगे? ये देखिए एक सिंपल सा मैंने उदाहरण दिया, ये जीडीसी का टेस्ट का पैसेज है, तो ऐसा आता नहीं है। अगर बाई चांस आपको लगता है कि हाँ सर आएगा, तो ये देखिए सिंपल कि कैन के पहले देखिए यहाँ पे स्पेस है ना। यहाँ देखिए ये दिखा रहा है कि कैन के पहले जो स्पेस है, तो यहाँ पर क्या है ना, अगर वहाँ एग्जाम हॉल में वो टैब का अलाउ करेंगे तो आपको यहाँ पे एक 1 टैब मारना है, क्योंकि पैसेज स्टार्ट ही होता है 5 स्पेस से, तो यहाँ पे 1 टैब चलेगा। और नीचे में देखिए केमिस्ट्री के पास यहाँ फुल स्टॉप हो गया, ये यहाँ टूट रहा है, तो इस जगह पे इंटर मारा जाएगा।
ये जब टूट रहा है यहाँ पैसेज केमिस्ट्री के पास, तो ये टूटेगा 1 इंटर। उसका देखिए इलेक्ट्रिसिटी के पहले फिर स्पेस है, तो फिर यहाँ पे 1 टाइप देंगे और ये इलेक्ट्रिसिटी टाइप करते जाएंगे। फिर ये हॉस्पिटल के पास आया, हॉस्पिटल डॉट पड़ा, फिर 1 इंटर देंगे, फिर यहाँ पे 1 टाइप देंगे। तो ये कंटिन्यूअस चलेगा, जो मैंने आपको गोल घेरा में किया है कि पारा टूटेगा इंटर से और पारा स्टार्ट होगा टाइप से। तो ये तरीका को आपको यूज करना होगा। बाय द वे, अगर एग्जाम हॉल में पैराग्राफ में देता है तो, पर टीसीएस ने जो एग्जाम लिया था यहाँ आपको, तो वो पैराग्राफ में तोड़ के नहीं दिया था और इस तरह का से है। और ये देखिए हमने जो अपना साइट पे लिंक दिया है, बहुत तरह का प्रैक्टिस करने का लिंक है। एक है 500 वर्क, जिसमें कि टीसीएस का इंटरफेस दिया हुआ है, वहां पर आपको अनहाइलाइटेड ही मिलेंगे। दूसरा एक है, मैंने अभी जस्ट एक और नया बनाया 320 to 370 वर्ड का पैसेज है। यहाँ पर 2250 स्टॉक फिक्स है कि आप उतना स्टॉक का कवर कर सकते हैं। फिर एक हिंदी के लिए कुर्ती देव का टेस्ट करने का, जो लोग हिंदी में टेस्ट दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर कुर्ती देव का टेस्ट दे सकते हैं। उसके बाद एक है आरआरबी एनटीपीसी मंगल रेमिंटन गेल टेस्ट लॉगिन। तो मंगल में क्या होता है कि मंगल स्क्रिप्ट होता है और मंगल रेमिंटन गेल होता है, यही दोनों टेस्ट का वहां पे उपलब्ध करवाया जाएगा। तो इसके अलावा एक और भी लिंक है जो कि स्टॉक्स बेस्ड है। तो जिनका स्पीड कम है, जो 1500 1550 मार पा रहे हैं, तो वो क्या है कि उस लिंक को प्रयोग कीजिए, जो इसके जस्ट बगल में भी आ रहा है। उसमें 1500 का स्टॉक्स है, 1600 का स्टॉक्स है, 1800 का भी स्टॉक्स है, 2000 का भी स्टॉक्स है, 2250 का भी स्टॉक्स है। तो आपको क्या कि अपने हिसाब से मेंटेन करना हो कि आपका जो स्पीड है उस स्पीड में घुस के आप टाइपिंग करेंगे। ये सारा लिंक यहाँ साइट पे दिया हुआ है www.rkcnavada.online। तो आप उसको देख करके वहां से कवर कर सकते हैं। और रही बात कि आपका प्रैक्टिस, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपका अच्छा होगा। जिनका स्पीड कम है, हमारे साइट पर लिंक दिया हुआ है स्पीड बूस्टर का, उससे प्रयोग कीजिए। किसी भी तरह का और कोई कंफ्यूजन है तो आप क्वेरी में डालिएगा, मैं आपको बताऊंगा। पर एक क्लियर ये मानिए कि आपको इस टेस्ट को निकालने के लिए अपने आप को बहुत ही धैर्य से टेस्ट देना होगा। स्टार्टिंग का 1 मिनट नॉर्मल ढंग से टेस्ट दीजिए, यहाँ भी और वहाँ भी। एरर को कंट्रोल करते चलिए, टाइम को बार बार मत देखिएगा। टाइम देखिएगा आपका माइंड डिस्टर्ब होगा। ये सब चीज को ध्यान दीजिएगा कि एग्जाम हॉल में टाइम ज्यादा नहीं देखना। एक बार देख लिए, पैसेज जब टाइप कर रहे हैं तो हर 2-3 मिनट के बाद एक बार स्क्रीन देख लेना कि ऊपर का और नीचे का कि कैसा आपका टाइपिंग चल रहा है। कैप्स लॉक बटन छूना भी मत। कैप्स लॉक बटन छूने से क्या होता है कि कभी कभी ऑन रह गया और वो कैपिटल में टाइप होने लगता है। तो ये तो बैक स्पेस का यहाँ काम होगा नहीं, तो इसको बहुत ही ध्यान से देना है। अब मैं देखिए रिजल्ट दिखा रहा हूँ कि जो हमारा टेस्ट होता है, तो रिजल्ट ये एकदम एज पर रेलवे फॉर्मूला है कि आपने कोई एक पैसेज टाइप के वहां शो कर रहा है, उसके बाद आया उसका टोटल टाइप स्टॉक्स कि कितना स्टॉक्स आपने टाइप किया। फिर है उस स्टॉक्स को हम लोग डिवाइड कर देंगे 5 से, तो वो वर्ड बनता है। उसके बाद रेलवे के जो आप टाइप किया उसमें एरर आ रहा है कि कितना एरर आपने टाइप किया। उस एरर के बाद एक आता है रेलवे जो रिवेट करेगा, वो हमारा वर्ड के हिसाब से 5% डिवाइड करेंगे तो वो एरर का रिवेट आया। उसके बाद एरर जो रिवेट बना और जो मैंने एरर किया वो माइनस करके मैं लाता हूँ मिस्टेक आफ्टर रिवेट में। उसका वो जो एरर रिवेट है वो आपका ग्रॉस जो बन रहा है, जो हम लोगों ने फॉर्मूला पे फॉलो किया है, जो आपका स्टॉक्स का वर्ड आया, वर्ड को डिवाइड किया 10 से, वो ग्रॉस बना। उस ग्रॉस में ये रिवेट वाला वर्ड आफ्टर जो है वो माइनस होगा, तो आपके बाद यहाँ पे रिजल्ट बनेगा। तो यहाँ देखिए माइनस में गया, तो ये रिजल्ट आपका ऑटोमेटिक रेलवे वाला में फ्लक्चुएट कर रहा है। आरआरबी एनटीपीसी मोड ट्रैक, तो आपको ये क्या होगा कि आप फेल कर गए। तो ऐसा आपको कंट्रोल करना कि आपका सही हो, ठीक है। उसके बाद आगे वर्ड के सिस्टम पे है वो जो दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर ये जो वर्ड वाला दिखा रहा है कि आपने टोटल टाइप वर्ड, कि हमने जो पैसेज में आपको वर्ड दिया है वो वर्ड यहाँ पे काउंट होता है। जो रेलवे बोलता है कि 300 वर्ड, तो 300 वर्ड ये एज पर पैसेज जो वो प्रोवाइड कराएंगे वहाँ 300 वर्ड का शो करेगा। तो टोटल वर्ड आपका आ गया। उसका फिर एनटीपीसी रिवेट, तो आपको जो टाइप वर्ड है उसका जो रिवेट बनता है 5%, वो वहाँ शो कर रहा है। उसके बाद मिस्टेक आफ्टर रिवेट, तो मिस्टेक आफ्टर रिवेट जो बना, जो हमारा टोटल एरर यहाँ रेड में शो कर रहा है, उसको जब माइनस करेंगे तो बाकी जो बचेगा वो आपका मिस्टेक आफ्टर रिवेट होगा। इस मिस्टेक आफ्टर रिवेट को हम अपने वर्ड का जो ग्रॉस बनता है, टोटल वर्ड टाइप्ड बाई 10 माइनस मिस्टेक रिवेट, तो वो जो आएगा आपका बनेगा स्पीड रेलवे के लिए। तो इस चीज को आपको देखना है ताकि आपका अच्छा से अच्छा बना। तो वर्ड में भी जो हमारा रिजल्ट WPM आएगा वो 30 एंड एबव रहेगा, तो आप सेफ हैं। और स्टॉक्स वाले में भी जो येलो कलर में शो कर रहा है उसमें भी आपको 30 एंड एबव लाना होगा, तभी आप सेफ होंगे। तो ओवरऑल जो है ये तरीका है कि आप मिनिमम करके अच्छा रिजल्ट दीजिए। ये जरूरी नहीं कि ज्यादा मार के हम अच्छा कर रहे हैं, ज्यादा मारेंगे तो एरर भी ज्यादा होगा। एक एरर के लिए 10 सही मारना पड़ेगा, तब जाके आपका एक एरर मैनेज होगा। तो थोड़ा सा स्लो करके क्यों नहीं हम अच्छा करें। तो इसको ध्यान देना होगा कि एक एरर इक्विवेलेंट टू 10 करेक्ट वर्ड है।
ये बहुत बड़ा बात है और आपको इसको समझना होगा। और किसी भी तरह का आपको डाउट है तो आप क्वेरी कीजिएगा, मैं आपको जवाब दूंगा। 2-3 बातें हैं कि हमारे साइड पे रिपीट नहीं था तो मैंने ये बड़ा शब्द का बनाया, जहां पर कि आपका जो कैपेसिटी है उस हिसाब से आप टाइप करेंगे। तो ओवरऑल सारा चीज मैं दे रहा हूं। उसके बाद भी कुछ स्टूडेंट को है प्रॉब्लम, ठीक है भाई, स्टूडेंट का सबका सोच अलग अलग होता है, पर आरकेसी हमेशा सोचता है कि आपका जो बेस्ट से बेस्ट हो, उसके लिए हम लोग यहाँ पूरा तैयारी करते हैं। तो आपको क्या है कि अपना बेस्ट देने के लिए पूरा ताकत लगाना एग्जाम हॉल में। कोई भी दिक्कत होगा मुझे कांटेक्ट कीजिएगा, क्वेरी कीजिएगा, ठीक है।